ऐसे रहो जैसे तुम अकेले हो, कहीं भी रहो ऐसे रहो जैसे तुम अकेले हो। न कोई संगी है, न कोई साथी। भीड़ में भी रहो तो अकेले रहो, परिवार में भी रहो तो अकेले रहो। इस बात को जानते ही रहो भीतर। एक क्षण को ये सूत्र हाथ से मत जाने देना, एक क्षण को भी ये भ्रांति मत पैदा होने देना कि तुम अकेले नहीं हो, कि कोई तुम्हारे साथ। यहां न कोई साथ है, न कोई साथ हो सकता है। यहां सब अकेले। अकेलापन आत्यंतिक